यूट्यूबर हो गए। हाँ जी बात पाजी एक गल बताओ ए मैं ना यूट्यूब कह रहा नवा लिता सी ठीक है ਇਹਦੇ ਚ कोई डेंट कोई कुछ नहीं है ए देखो ठीक है बस की ये जाली नहीं है ਇਹਦੀ हाँ ठीक है कह रहे ने रिजेक्ट है और 1700 रुपये का मैं लिया सी वापस नहीं आ रहे। नहीं कह रहे ने आउट ऑफ वारंटी करता है कंपनी ने कोई गल हुई और एक्स्ट्रा पैसे दिते ने मैं वारंटी दे वैसे करना चाहिए। नहीं कर रहे कह रहे NSP जाओ उत्थे जाओ इत्थे जाओ लेना ही नहीं एक बारी वीडियो कर देना। करती मैं तो बनाई है अंदर पावांगा तुसी भी आ रहे हो सिस्टम और दसो वधिया दसो यार भाई यूट्यूब पर दसो यार थोड़ा कि मैं तुसी पूछो यूट्यूब ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ मेरे तो यार जेड़ा पहला चैनल सी ना ਉਹਦੇ ਤੇ स्ट्राइक पड़ गई मैं कुछ पाता सी ਐਵੇਂ धर्म ਦੇ बारे ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ स्ट्राइक आ गई सी तो मेरा चैनल बंद करता ਉਹਦੇ ਤੇ 5-6 हज़ार थी ਤੇ ਉਹਨੇ ਨया स्टार्ट किया ਇਹਦੇ ਤੇ भी है ठीक ठाक 79 है अजय हो गए ने 4-5 दिन 79 मोनेटाइज करना पहला चैनल मोनेटाइज करना पएगा पहला मेहनत है भाजी मेहनत तो है असी मेहनत कर रहे हैं की कर मैं भी यूट्यूब चैनल बनाया सी ना। अच्छा केड़ा नाम है जोनी टाक के नाम तो जोनी राज टाक ताज टाक TAAK TAAA ताक भाई पाजी को देख लो पाजी के चैनल को सब्सक्राइब कर देना जो बंदे हैं ना पाजी एक बार ना चैनल का नाम जोनी टाक जोनी टाक जोनी टाक भाई जल्दी से सब्सक्राइब कर देना भाई के चैनल को भाई को खुश कर दो भाई यूट्यूब चैनल खोल के बैठे हैं भाई कह रहे हैं बहुत तो भाई की काम कर दो मैं अपनी दुकान पे जा रहे हैं तो दुकान की वीडियो पाया करो डेली नहीं अपना होलसेल भी काम है ਐਵੇਂ एक कैमरा ले लो लगाओ तो चल पाओ मैं ना रिव्यू करता सी पंजाबी सॉन्ग का अच्छा हाँ मूवी का सॉन्ग के रिव्यू करता सी मैं थोड़ा चैनल अगे बढ़ जाए ना फिर इंटरव्यू करांगा सही है यार मेरा भी चैनल है मेरा गेमिंग का चैनल है मगर वो देते ना कोई फ़ायदा नहीं है वो देते ना मेरे 80-90 हज़ार है ना सब्सक्राइबर बढ़ जाए ना थोड़ा बन जाए फिर इंटरव्यू करांगा बड़े साडा चैनल है गेमिंग का मगर वो गेमिंग का है ना बंदे नू फेस वैल्यू नहीं मिलती फिर फेस वैल्यू लैनी है हुण ठीक है पाजी मिलांगे फिर कदे।